प्रकृति की इच्छा क्या छटा होती, सूर्य जब उदय होता है तो प्रकृति की क्या छटा होती है। सूर्य निकलने के समय प्रभात कालीन वर्णन, प्रभात कालीन वर्णन, ठीक है। प्रभात कालीन वर्णन कि उसे बता किस व्यक्ति ने बालार्क सुंदर बिंदु तेरे भाल में किसने दिया, सर्वप्रथम तेरा हुआ था जन्म कब संसार में, किसने लिया निज गोद में सर्वाग्र तुझको प्यार से, किसने लिया निज गोद में सर्वाग्र तुझको प्यार से, सुख शांति युत कमनीय वो कैसा मनोहर काल था, उस काल हंसते थे कुसुम तब कौन सा ग्रह जाल था, तेरे सुस्वागत हेतु तटनी क्या विकल थी डोलती, तेरे सुस्वागत हेतु तटनी क्या विकल थी डोलती, प्रातः निकल निज गेह से करती अहो जब तू गमन, प्रातः निकल निज गेह से करती अहो जब तू गमन, नौ रश्मियों का मुकुट तेरे शीस रखता कौन जन, नौ रश्मियों का मुकुट तेरे शीस रखता कौन जन।